चिड़िया बोली कि मुझे छोड़कर कभी तुम उड़ तो नहीं जाओगे। तो चिड्डे ने कहा कि उड़ जाऊंगा तो तुम पकड़ लेना। तो चिड़िया ने कहा कि मैं तुम्हें पकड़ तो सकती हूँ पर फिर पा तो नहीं सकती ना। ये सुनकर चिड्डे की आंखों में आंसू सा आ गया। उसने अपने सारे पंख तोड़ दिए और फिर बोला कि मैं तुम्हारे साथ हमेशा हमेशा के लिए रहूंगा। लेकिन एक दिन अचानक जोर से बहुत तेज तूफान आया। चिड़िया उड़ने लगी। तभी चिड्डा बोला कि तुम उड़ जाओ, मैं नहीं उड़ सकता। चिड़िया ने कहा कि अच्छा अपना ख्याल रखना, और फिर कहकर वो उड़ गई। जब तूफान थोड़ा शांत हुआ तो चिड़िया वापस आई तो उसने देखा कि चिड्डा मर चुका था और एक डाली पर यह लिखा था कि काश तुम एक बार ये कह देती कि मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जा सकती तो शायद मैं तूफान आने से पहले नहीं मरता। जिंदगी के कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो वाकई हकीकत में होते हैं, इन्हें आप झुठला नहीं सकते। जैसे माँ के सिवा कोई वफादार नहीं हो सकता और गरीब का कोई दोस्त नहीं हो सकता। आज भी लोग अच्छी सोच को नहीं, अच्छी सूरत को तरजीह देते हैं। इज्जत सिर्फ पैसों की है, इंसान की नहीं। और जिस शख्स को आप अपना खास समझो, अधिकतर वही शख्स दुख दर्द देता है। गीता में लिखा है कि अगर कोई इंसान बहुत हंसता है तो अंदर से वो बहुत अकेला होता है। अगर कोई इंसान बहुत सोता है तो वो अंदर से बहुत उदास होता है। अगर कोई इंसान खुद को बहुत मजबूत दिखाता है और रोता नहीं है तो वो बहुत अंदर से कमजोर होता है। और अगर कोई जरा सी बात पर रो देता है तो वो बहुत मासूम होता है। और अगर कोई हर बात पर नाराज हो जाए तो वो अंदर से बहुत अकेला और जिंदगी में प्यार की कमी महसूस करता है। लोगों को समझने की कोशिश कीजिए साहब, जिंदगी किसी का इंतजार नहीं करती। लोगों को एहसास कराइए कि वो आपके लिए कितने खास हैं। और अगर जिंदगी को पाना हो तो तरीके बदलिए, इरादे नहीं। जिसके पास उम्मीद है वो लाखों बार हार कर भी हार नहीं सकता। और ये हकीकत है साहब, बादाम खाने से उतनी अकल नहीं आती जितनी धोखे खाने से आती है। और एक बहुत अच्छी सी सोच है कि आपका खुश रहना ही आपके बुरे चाहने वालों के लिए सबसे बड़ी सजा है। खूबसूरत लोग हमेशा अच्छे नहीं होते, लेकिन अच्छे लोग हमेशा खूबसूरत होते हैं। और दोस्तों, बेहतरीन इंसान अपनी मीठी जुबान से ही जाने जाते हैं, वरना अच्छी बातें तो दीवारों पर भी लिखी होती हैं। और ये बात राइट है कि दुनिया में ऐसा कोई भी काम इम्पॉसिबल नहीं है। बस हौसला और मेहनत की सबसे ज्यादा जरूरत है। और लास्ट में मेरा खुद का ऐसा मानना है कि जिसे भुला न सको उसे हमेशा माफ कर देना, और जिसे माफ न कर सको उसे भुला ही देना।